तो गाइस हम आज करने आ रहे हैं फिर से नो इंटरनेट प्रैंक। तो हम दोनों ने एक ही बंडल पहन रखा है। मार दिया। कोई ना, कम बैक करेंगे। अरे भाई खड़ा, अरे भाई भाई जल्दी जल्दी मारो, जल्दी जल्दी करो। अरे भाई मार दिया फिर से। तो गाइस हमारा दूसरा राउंड चालू हो चुका है। अरे भाई जल्दी क्यों नहीं रहा? तो गाइस इसने मेरे दोस्त ने गलती कर दी थोड़ी गन लेके। तो गाइस मार देंगे 3 राउंड में, 3 राउंड से मारना स्टार्ट कर देंगे। तो गाइस हमारा आखिरी राउंड हो चुका है, बस अब चलो कम बैक करना है। चलो खिलो। अब गाइस देखते हैं क्या होता है। कर पाएंगे पूरी वीडियो देखना। भाई खत्म भी हो गया। अरे भाई पूरे गाइस हमारा चौथा राउंड चालू हो चुका है। तो देखते हैं वो कौन सा लेंगे। अरे भाई क्यों खेल रहा है, पागल है क्या? तो गाइस हम दोनों ने इसलिए पहन रखा है कि बंडल, क्योंकि पता नहीं चला कि किस किस को कौन सी कितना डैमेज पड़ा है। ओहो बहुत बढ़िया। अरे भाई एक बंदे ने बैक कर ली। चलो भाई मेरा दोस्त इतना बड़ा हो गया। Need equipment. Head there. ये हमको ले लेते हैं, आवाज में रहेंगे। तो भैया इसकी छुट्टियाँ बहुत बड़ी है। I need ammo. भाई मार दिया। देखते हैं भाई खत्म है भाई, पूरा खत्म है। अरे भाई कोई नहीं